वीरेंद्र जी आपके लिए बहुत ही खास शायरी आपके लिए बनाया है जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। वीरेंद्र जी, लिख दो तो लफ्ज हो तुम, कि लिख दो तो लफ्ज हो तुम, सोच लूँ तो ख्याल हो तुम, ख्याल हो तुम, मांग लूँ वो मन्नत हो तुम। वीरेंद्र जी, कि मांग लूँ वो मन्नत हो तुम, और चाह लूँ तो मोहब्बत भी तुम ही हो, चाह लूँ तो मोहब्बत भी हो ही तुम। आई लव यू वीरेंद्र जी। पता नहीं कितनी मोहब्बत हो गई है आपसे, हर समय बस आपका ही ख्याल आता है।